हमने पहले दिन जो मैंने प्रैक्टिस किया, तो सारे दिन कोई नहीं आया था। जब मैं बंद करने वाला था तो एक आदमी आया, उसको हिचकी बोलते हैं ना, हिकअप्स थे। तो ही वॉज अ स्टेट बैंक ऑफ ट्रावंकोर का मैनेजर, ट्रांसफर होके आया था। हिकअप्स थे, आया। तो हम सोचे कि आज अगर हम इसको ना बोलें, मैं सिर्फ स्किन स्पेशलिस्ट हूँ, तो क्या होगा, कोई नहीं रहेगा आज का पेशेंट, पहले दिन अकाउंट ही नहीं खुलेगा। तो हमने ठीक है, इसका हिकअप भी ट्रीट करते हैं। सो आई पुट हिम ऑन एंटी हिकअप मेडिसिन बेस्ड ऑन माय मेडिकल नॉलेज। उसके बाद मेरे लाइफ में कभी हिकअप्स नहीं आए, मेरी प्रैक्टिस इज हिकअप फ्री। सिर्फ पहले दिन ही का हिकअप आया था,